बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फैसल है और मेरी वालदा को डिस्क डिफ्यूजमेंट का इशू था, थोड़ा सा उनकी डिस्क डिस्प्लेसमेंट हुई हुई थी। तो मैंने फेसबुक पे ही देखा था CPD का पेज और मैंने विज़िट किया डॉक्टर आमिर साहब को और हम लोग बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड है माशाल्लाह। मेरी मदर पहले से बहुत ज़्यादा अच्छा फील कर रही हैं और मैं सब लोगों को यही सजेस्ट करूँगा कि सर्जरी करवाने से पहले ज़रूर एक दफ़ा इसको ट्राई करें और ये बहुत ही अच्छा एक इकदाम है और बहुत अच्छा इलाज है और हम लोग फुली सेटिस्फाइड हैं माशाल्लाह। और इसमें कोई मेडिसिन और कोई इस तरह की कोई चीज़ नहीं है, सिर्फ एक थेरेपी समझ लें, एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट। हम लोग फुली सेटिस्फाइड हैं माशाल्लाह। थैंक यू सो मच। थैंक यू।